नमस्कार साथियों, मैं मिसेस स्वाति वर्मा आपका अपने चैनल आयुर्वेदा इमॉर्टल्स में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। हिचकी बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम है, पर क्यों आ रही है, किस लिए हो रही है, कैसे दूर कर सकते हैं, चलिए जानते हैं। हिचकी या हिकअप्स, यह स्टमक ट्रैक्ट में कुछ गड़बड़ी होने के कारण जब विकार उत्पन्न हो जाता है तो हिचकी आना प्रारंभ हो जाती है। बहुत तीखा और गर्म खाने के कारण यह समस्या बनती है। नली में म्यूकस जमा हो जाता है, जिसके कारण कि हवा ट्रैप हो जाती है और वो हिचकी के रूप में बार बार निकलती है। इस समस्या से मुक्ति पाने के लिए 1 गिलास गुनगुने पानी में पुदीने के कुछ पत्ते, 1 नींबू का रस और 1 चुटकी नमक मिलाकर पिएं, तो जो गैस अड़ी हुई है वह हिचकी के रूप में फटाफट बाहर निकल जाएगी। इसके अलावा 1/4 टीस्पून हींग पाउडर और आधा टीस्पून मक्खन, इन दोनों को मिलाकर भी लें तो भी समस्या से मुक्ति मिल जाएगी। शक्कर, शहद या नारियल का तेल लगाने से, गुड़ और गन्ने का रस पीने से भी इस हिचकी से निजात मिलेगी। ठंडे वस्तु के द्वारा गले का सेंक करें या फिर चम्मच से हल्का हल्का थ्रोट दबाएं तो भी आपके रुकी हुई गैस बाहर निकलेगी। जीभ को दबाने या बाहर निकालकर लंबा खींच के रखने से कुछ प्रेशर पॉइंट दबते हैं, जिसकी वजह से हिचकी आना बंद हो जाती है। A good health gives you good wealth. So you have to maintain your health and live happily. Thank you for watching. Namaskar.